हेलो वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। आज की वीडियो में बात करेंगे अगर आपकी बाइक में डिस्क ब्रेक जाम चल रहा है, ठीक है, तो एक बार फिर से आपको बताता हूँ डिस्क के बारे में। बहुत लोग के भाई लोग के कमेंट आए थे कि डिस्क आपका जैम चल रहा है और प्रॉब्लम सही नहीं हो रही है, तो उसके लिए मैं आपको बताता हूँ इस वीडियो में क्या करना है, ठीक है। तो पूरा वीडियो देखिए लास्ट तक, तो आपको पूरा समझ में आएगा, ठीक है। तो देखिए लास्ट तक। तो गाइज़ आप देखोगे यहाँ पे अपनी जो डिस्क प्लेट है, ठीक है, तो आपको डिस्क के बारे में बता रहा हूँ। तो आप देखोगे अगर आपकी बाइक में एसी, देखो ये प्लेट है ना, ये एसी ख़राब हो जाती है, ठीक है। यहाँ पे आप देखोगे एसी लाइंस आ गई है, ठीक है। वैसे ऐसा आप ब्रेक बराबर लग रहे ऐसा नहीं है, पर इसमें होता है क्या गाइस कि ये प्लेटें ना गर्म होती है, ठीक है। ये प्लेट गर्म होती है जब आप यहाँ से ब्रेक को प्रेस करते हैं, तो गाइस ये प्लेट गर्म होती है और ये प्लेट के गर्म होने की वजह से आपकी ब्रेक कभी ज़्यादा टाइट लग जाते हैं और कभी कम लगते हैं। मतलब कभी ऐसा होता है ना हल्के लगते हो, कभी एकदम टाइट, हल्का सा टच करोगे इधर से ब्रेक पेडल को आपकी ब्रेक लग जाएगी। तो ये होता है रीज़न प्लेट का, ठीक है। तो और ये प्लेटें ख़राब होती है जब आपका कभी ब्रेक लाइन के अंदर एयर आ जाए, ठीक है। जब कभी ब्रेक लाइन के अंदर एयर आ जाती है तो ये जो डिस्क पैड होते हैं, ये आपकी जो डिस्क प्लेट है उसमें से इंगेज रहते हैं बहुत ज़्यादा टाइट, ठीक है। जब ये बहुत ज़्यादा टाइट इंगेज रहते हैं तो आपकी जो प्लेट होती है वो घिसते हुए चलती है, ठीक है। अगर आगे का है तो उतनी दिक्कत नहीं है, लेकिन अगर आपका पीछे का रहेगा तो बहुत ज़्यादा दिक्कत जाएगी। तो इसलिए आपको फिर क्या करना, अगर एसी कोई प्रॉब्लम आ रही है तो आपको डिस्क प्लेट चेंज कर देना। बाकी अगर ये फिर भी ख़राब है तो एक इसका टाइम पीरियड होता है, उस टाइम तक ये सही चलती है, बाकी फिर बाद में ये ख़राब हो जाती है। और कुछ दिक्कतें मास्टर सिलेंडर की वजह से होती है, ठीक है। मास्टर सिलेंडर अगर आपका ख़राब हो जाता है, ख़राब मतलब क्या होता है इसको थोड़ी देर नॉइज़ आएगी, इसके अंदर एयर आ जाती है, ठीक है। इसको आप क्लीन करवा लीजिए, अंदर इसमें ओरिंग होती है रबर की, वो चेंज करा लीजिए, चेंज करा लो, सही हो जाएगा। इसके अंदर सिंगल सिलेंडर है ये, ठीक है। सामने वाला ड्यूल सिलेंडर है और केटीएम में 4 सिलेंडर भी आते हैं। मतलब 4 सिलेंडर का मतलब यहाँ पे ये जैसा आप देख रहे हो ये एक सिलेंडर होता है, उसमें 4 सिलेंडर आते हैं, वो छोटे छोटे होते हैं, ठीक है। उसमें क्योंकि दोनों साइड चार होते हैं, ठीक है, छोटे छोटे, ठीक है, सिलेंडर। अपन बात करेंगे फर्स्ट वाली डिस्क पैड की, मतलब जो आपकी फर्स्ट वाली डिस्क प्लेट होती है, अगर ये प्रॉब्लम करती है तो उसका क्या रीज़न होता है। तो उसका जो गाइस रीज़न होता है वो भी यही होता है। यहाँ पे प्लेट देखोगे तो ये आपकी जो प्लेट है ये यहाँ से इसका काम डला हुआ है, अगर आप देखोगे तो यहाँ पे लाइनें हैं इस पर, ठीक है। और अगर यहाँ पे लाइन नहीं है तो आपका जो सिलेंडर है इसके अंदर के जो सिलेंडर के यहाँ पे आप देखोगे 2 सिलेंडर है, मतलब कैलिपर एक 2, उसमें भी आपका जो पीछे वाला रियर था उसमें आपका सिंगल सिलेंडर था। तो इनके अंदर ना गाइस ओरिंग होती है रबर की, वो ख़राब हो जाती है। अगर आपको इसमें लग रहा है कि ब्रेक अच्छे से लग रहे हैं तो फिर भी दिक्कतें रहती है, क्योंकि 2 सिलेंडर होते हैं, दोनों में से जो एक सिलेंडर होता है उसकी ओरिंग ख़राब हो जाती है कभी कभार, और एक की सही रहती है। तो उस वजह से आपका ये डिस्क ब्रेक प्रॉब्लम करता है। और इसमें भी जो लाइन आने का रीज़न होता है गाइस वो यही रहता है कि आप चला के ध्यान रहता नहीं है, कभी आपके डिस्क पैड चलते कभी टाइट हो जाते हो, कभी लूज़ हो जाते हैं, ठीक है। तो ये टाइट और लूज़ की वजह से होता है। कभी अगर टाइट हो जाएगी तो ये जो प्लेट रहती है इस पर लाइन आ जाती है, ठीक है। इस पर लाइन आने की वजह से आपके फिर ब्रेक बढ़िया काम करना बंद कर देते हैं। और जो आपकी प्लेट गर्म होती है वो यही रीज़न रहता है, क्योंकि देखो आप देखोगे इस पर ये लाइन आ गई है, और जब ये लाइन आ जाती है उसके बाद आप जब ब्रेक प्रेस करते हो तो जो आपका पैड होता है वो अच्छे से इसको मतलब क्या कहते हैं प्रेस नहीं कर पाता है, ठीक है, इसको लॉक नहीं कर पाता। तो उस वजह से क्या होता है कि हीटिंग इसमें प्रोड्यूस हो जाती है और फिर आपका ब्रेक जो है वो दिक्कत करने लग जाता है। तो यही दिक्कत होती है, ठीक है। बाकी अगर आपको और बताऊं तो क्या नाम है, जिसमें ABS होता है उसमें भी यही प्रोसेस है, बस उसमें फ़र्क इतना होता है कि उसमें आपका जो डिस्क ब्रेक का ये जो पाइपों का सिस्टम होता है वो यहाँ पे आप देखोगे तो वो गाइस डायरेक्ट नहीं होता है, वो अलग होता है, ठीक है। उसको आपको देखना पड़ता है, उसमें से अगर ABS से कोई दिक्कत आ रही है तो वो थोड़ा मैटर अलग है।
ठीक है। उसमें आपको सिर्फ वो चेक करना पड़ता है ABS का, ठीक है, मॉडल, ठीक है। बाकी जो मेन दिक्कत होती है वही ऐसी रहती है, ABS ऐसे ख़राब नहीं होता, बहुत साल चलता है, ठीक है गाइस। तो इतना ही था इस वीडियो में। वीडियो को लाइक कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, ठीक है। और अगर बात करें मास्टर सिलेंडर की, तो अगर मास्टर सिलेंडर में भी अगर प्रॉब्लम आ जाती है, मास्टर सिलेंडर में गाइस 2-3 प्रॉब्लम आती है। एक मैं ट्रैक्टर को आन लो। मास्टर सिलेंडर में 2 या 3 प्रॉब्लम ही आती है। एक तो होता है कि यहाँ से आपका कभी कभार क्या इधर से ऑयल लीक होने लग जाता है, तो आपका इस बॉक्स में का ऑयल ख़त्म हो जाता है, मतलब मास्टर सिलेंडर के अंदर का जो इसका बॉक्स है। और अगर इसके अंदर कचरा आ गया तो आपका ये काम करना बंद कर देता है, ठीक है। तो इसमें इतना ही होता है, ठीक है। मैं मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में।